हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का किड्स फंटूस क्लब में। दोस्तों, ये तो हम सभी जानते हैं कि आज़ादी के 75 वर्ष पूरे होने की खुशी में हम सब आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं। देश को स्वतंत्र कराने में अनेकों स्वतंत्रता सेनानियों ने अपना जीवन समर्पित कर दिया, जिसमें सिर्फ पुरुष ही नहीं थे बल्कि महिलाओं ने भी महत्वपूर्ण योगदान दिया। ऐसी ही वीर महिलाओं में एक महिला भारत की कोकिला भी थी। आइए जानते हैं उनके बारे में। मेरा नाम सरोजिनी नायडू है। मुझे आप भारत कोकिला और नाइटिंगेल ऑफ इंडिया के नाम से भी जानते हैं। मुझे ये उपाधियां राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी ने दी थी। मेरा जन्म 13 फरवरी 1879 को हैदराबाद में हुआ था। मेरे पिताजी का नाम अघोरनाथ चट्टोपाध्याय था। वह एक नामी विद्वान थे। मेरी माताजी का नाम बरदा सुंदरी देवी चट्टोपाध्याय था। वह बंगला भाषा में कविताएं लिखती थीं। यह मेरी माताजी का ही प्रभाव था कि मुझे कविताएं लिखना अत्यंत प्रिय था। दोस्तों, सरोजिनी नायडू जी अत्यंत बुद्धिमान छात्रा थीं। वह अपनी मैट्रिक की शिक्षा प्राप्त करने के लिए मद्रास गई थीं। वहाँ पर वो पढ़ाई भी करती थीं और पढ़ाई के साथ साथ कविताएं भी लिखती थीं। 12-13 वर्ष की आयु में उन्होंने 1300 पंक्तियों की कविता लेडी ऑफ द लेक लिखकर सभी को चकित कर दिया था। उन्होंने फारसी भाषा में एक नाटक मेहर मुनीर लिखा, जिससे प्रभावित होकर हैदराबाद के निजाम ने उनको स्कॉलरशिप दी और उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए वह इंग्लैंड चली गईं। वहां पर भी उन्होंने कविताएं लिखना जारी रखा। 3 वर्ष तक इंग्लैंड से शिक्षा प्राप्त करने के बाद जब सरोजिनी जी भारत वापस आईं, तब 19 वर्ष की आयु में उनका विवाह गोविंदराजुलु नायडू जी से हो गया। विवाह के बाद भी सरोजिनी जी कविताएं लिखती रहीं और उनका अपनी मधुर भाषा में पाठ भी करती रहीं। अब वह भारत में एक प्रसिद्ध कवयित्री के रूप में जानी जाने लगी थीं। सन 1902 में वह गोपाल कृष्ण गोखले जी के संपर्क में आईं और स्वतंत्रता संग्राम से भी जुड़ गईं। उन्होंने अपने आज़ादी के गीतों से एक तरफ तो देश की जनता में जागृति लाने का काम किया, वहीं वह इस बात का भी समर्थन करती रहीं कि महिलाएं भी स्वतंत्रता संग्राम में बराबरी से सहयोग कर सकती हैं। वह महिलाओं को उनका अधिकार दिलाने के लिए भी हमेशा प्रयासरत और संघर्षरत रहती थीं। वह कई आंदोलनों में अंग्रेजों के खिलाफ खड़ी हुईं और जेल भी गईं। 15 अगस्त 1947 को भारत आज़ाद हो गया। आज़ाद भारत के नवनिर्माण एवं विकास के उद्देश्य से उन्होंने उत्तर प्रदेश में भारत की पहली महिला गवर्नर के रूप में पद संभाला, किंतु दुर्भाग्यवश 2 मार्च 1949 को हृदय की गति रुक जाने से उनका निधन हो गया। सरोजिनी जी भले ही हमारे साथ नहीं हैं, किंतु भारत की कोकिला के नाम से उनका नाम भारत के इतिहास में हमेशा अमर रहेगा। 13 फरवरी 1964 को सरोजिनी जी के सम्मान में भारत सरकार ने डाक टिकट भी जारी किए। दोस्तों, सरोजिनी नायडू जी के कार्यों एवं उपलब्धियों को कुछ शब्दों में बताना संभव नहीं है, फिर भी हमने उनसे संबंधित कुछ जानकारी आपको देने का प्रयास किया है। आशा करती हूँ आपको हमारा प्रयास पसंद आया होगा। धन्यवाद।